नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं ई विद्या चैनल्स, और चैनल नंबर 10 पर हाजिर हैं हम अपना आज का ये लाइव इंटरेक्टिव सेशन लेकर, जो कि क्लास 10th के लिए है। सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स और आज हम पढ़ने जा रहे हैं एक नया चैप्टर ट्राइंगल्स। ट्राइंगल्स की जब बात होती है तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है उन सवालों को हल करने में जिनमें तीन भुजाएँ होती हैं, तीन कोण होते हैं और तमाम सारी चीज़ें होती हैं, उसके बारे में हम जानेंगे। बहरहाल, आप हमारा ये लाइव इंटरेक्टिव सेशन है तो उसका हिस्सा बन सकते हैं। चाहें तो 8800440559 पर फ़ोन करें, कोई प्रश्न है, कोई जिज्ञासा है तो बेहिचक पूछें। हम अपना ये सेशन शुरू करें, बट बिफोर दैट आई हैव एन इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट रिगार्डिंग G20। वुड लाइक टू शेयर इट विद यू ऑल। वी आर प्राउड दैट इंडिया अज्यूम्ड द G20 प्रेसिडेंसी एंड विल कन्वीन द G20 लीडर्स समिट फॉर द फर्स्ट टाइम इन द कंट्री इन 2023। A nation deeply committed to the democracy and multilateralism, India's G20 presidency would be a watershed moment in the history as it seeks to play an important role by finding the pragmatic global solutions for the well-being of all, and in doing so manifest the true spirit of Vasudhaiva Kutumbakam or the world is one family. So with this positive note we would like to start this session. Hamare saath hamari jo expert hain wo jud chuki hain, aaiye aapka unse parichay karate hain. I would like to invite on screen and introduce to our viewers Ms. Savita Garg. Aap teacher hain Gita Niketan Avasiya Vidyalaya Salarpur Road Kurukshetra mein. Savita ji namaskar and a very warm welcome in the session. Ji namaskar Rahul ji aur hamare darshakon ko bhi namaskar. नमस्कार। ट्राइंगल्स की मैं बात कर रहा था। जैसा हम जानते हैं आज ट्राइंगल्स आप पढ़ाने वाली हैं, एक फ्रेश चैप्टर है, नया चैप्टर है क्लास 10th के बच्चों के लिए। और जितनी मुझे थोड़ी बहुत नॉलेज थी, मैंने कहा तीन भुजाएं होती हैं, तीन कोण होते हैं, बहुत सारे सवाल होते हैं जिनको हल करने में मजा आता है, तो कैसे पढ़ाएंगी आज आप अपनी क्लास को? जी बिल्कुल राहुल जी, जैसा कि आपने बोला मुझे ट्राइंगल्स का जो हिंदी नेम है वो भी इमीडिएट जो है रिकॉल हो गया। तो ट्राइंगल को हिंदी में हम बोलते हैं त्रिभुज, जी यानी कि हिंदी में नेम से हमें क्लियर है कि एक ऐसी फिगर, मैथमेटिकल फिगर जिसमें तीन भुजाएं होती हैं। सो 1, 2, 3 वी कैन से दीज आर 3 साइड्स ऑफ द ट्रायंगल। और अगर इंग्लिश नेम ऑफ द सेम फिगर की बात करते हैं तो इट इज रिप्रेजेंटिंग ट्राई प्लस एंगल विच इज नॉन एज तीन एंगल वाली कोई भी फिगर, ज्योमेट्रिकल फिगर जिसके अंदर हमारे पास टोटल 3 एंगल्स हैं। सो लेट अस स्टार्ट डिस्कसिंग अबाउट ट्रायंगल्स टुडे। So there are 3 parts, okay, 3 sides and 3 angles in a triangle. तो triangle को अगर हम define करते हैं, how can we define? It is a plane figure. Plane figure का मतलब सीधे सीधे ये है कि ये एक ऐसी figure है जिसको हम 2-dimensional figure बोल सकते हैं. It is not a 3D shape. It is a 2D shape. All right. And it is bounded by bounded word that is very important here, dear viewers. ऐसा नहीं है कि 1, 2 and 3 three sides तो इस geometrical shape की भी हैं, but this is not bounded. This is an open curve, open figure made up of line segments. Therefore, ये एक triangle नहीं है. But this figure named as ABC is representing a triangle here. And in this triangle, we can say that AB, BC and CA. The distance from point A to point B is known as the first side. Then BC is the second side and CA is the third side of this triangle. And at point A, B and C, some angles have been framed. These three are known as the angles of our triangle. Now let us discuss further that what do we see about these points, point A, point B and point C. These are basically the vertices for our triangle. That means ABC, these are the vertices of our triangle ABC. All right. Now let us discuss about the types of triangles. जो कि हमारे viewers ने पहले भी पढ़ा है कि what do we mean by the types of triangles? Basically, triangles को हम 2 types से, 2 चीजों के basis पर different types में define कर सकते हैं। सबसे पहले let us discuss on the basis of sides. यानी sides के base पर triangle को हम 3 parts में define कर सकते हैं। And these 3 parts are scalene triangle, isosceles triangle. And then equilateral triangle. Now let us discuss that what do we mean by a scalene triangle? कोई भी ऐसी triangle जिसमें all the 3 sides are of different lengths. यानी अगर मैं बोलती हूँ this is of length 6 units, this side is of length 5.5 unit, and this side is of length 3 units. Then this particular triangle is known as a scalene triangle, क्योंकि तीनों ही sides की जो measurement है वो 3 different measurements हैं.
Now let us discuss about the isosceles triangle. Any triangle in which two sides are of equal length. कोई भी ऐसी ट्राइंगल जिसके अंदर हमारे पास दो साइड्स की लेंथ इक्वल है. लेट मी से एबी एंड एसी बोथ आर इक्वल इन लेंथ. लेंथ ऑफ एबी इज 4 यूनिट्स. वो यूनिट कुछ भी हो सकती है. दैट कैन बी मीटर, दैट कैन बी सेंटीमीटर. दैट डिपेंड्स अपॉन द क्वेश्चन गिवन टू अस. बट अगर दोनों ही साइड्स एबी एंड एसी की लेंथ इक्वल है, BC is of a different length, that can be 3 cm or 4 cm, not 4, 5 or 6, but different from these two sides, then that is known as an isosceles triangle. Now the next is equilateral triangle. Naam se hi clear hai, equal, equal, kuch aisa yahan dikhai de raha hai. So, aisi triangle jisme all the three sides are of equal length, AB, BC and CA, all are of same length, इक्वल लेंथ अगर तीनों की है तो ऐसी ट्राइंगल को हम बोलेंगे इक्विलेटरल ट्राइंगल. हमारे व्यूअर्स जानते हैं कि किसी भी ट्राइंगल के ऑल द थ्री एंगल्स का जो सम है वो होता है 180 डिग्री. और जब आपकी ट्राइंगल इक्विलेटरल ट्राइंगल होती है तो उस केस में डेफिनेटली अगर साइड्स इक्वल हैं तो ऑल द थ्री एंगल्स भी इक्वल होंगे और ईच एंगल विल बी देन 60, 60 एंड 60 डिग्री. नाउ लेट अस फर्दर डिस्कस अबाउट द टाइपोलॉजी ऑफ ट्राइंगल्स ऑन द बेसिस ऑफ एंगल्स. तो जब हम बात करेंगे एंगल्स की, इट इज क्लियर कि तीनों एंगल्स का सम होता है 180 डिग्री. तो अगर तीनों एंगल्स ऑफ अ ट्राइंगल 90 डिग्री से लेस होते हैं, यानी लेट मी से कि वन एंगल इज ऑफ 70 डिग्री, वन एंगल इज ऑफ 60 डिग्री एंड थर्ड एंगल इज ऑफ 50 डिग्री, इन दैट केस डियर व्यूअर्स आपकी ट्राइंगल होगी एक्यूट एंगल ट्राइंगल, क्योंकि उसमें तीनों ही एंगल्स जो है दीज आर एक्यूट, दैट मीन्स लेस देन 90 डिग्री. बट अगर हमारे पास राइट एंगल ट्राइंगल की बात हम करते हैं तो कुछ स्टूडेंट्स यहाँ पर बताते हुए गड़बड़ कर जाते हैं. वो कहते हैं अ ट्राइंगल इन विच ऑल द थ्री एंगल्स आर ऑफ 90 डिग्री. तो ऑल द थ्री एंगल्स नहीं बल्कि एक एंगल. लेट मी ड्रॉ अ ट्राइंगल लाइक दिस. तो हमें देखकर ही क्लियर हो रहा है कि इन दिस ट्राइंगल वन एंगल इज ऑफ 90 डिग्री एंड डेफिनेटली अदर टू विल बी एक्यूट एंगल्स. तो इस तरह की ट्राइंगल को आप क्या बोलेंगे, दिस इज राइट एंगल ट्राइंगल. एंड ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल इज दैट वन इन विच वन एंगल इज मोर देन 90, अनडाउटेडली लेस देन 180 डिग्री. लेट दैट बी 120 डिग्री और 130. लेट दिस एंगल बी 40 डिग्री एंड दिस एंगल बी 20 डिग्री. So any triangle of this type is known as the obtused angled triangle. तो हमने discuss किया कि what do we mean by obtused angle, right angle and acute angled triangle. Now let us discuss the topic similar figures. Similar figures की बात अगर करते हैं उससे पहले हमारे viewers ने class 9th में पढ़ा है congruent figures के बारे में. तो कैसी figures को हम congruent figures बोलते हैं, कोई भी ऐसी दो figures जिन फिगर्स के लिए बोथ लेंथ ब्रेथ, और अगर लेंथ ब्रेथ को भी छोड़ देते हैं थोड़ी देर के लिए, हम ज्योमेट्रिकल फिगर या कोई भी मैथमेटिकल फिगर की बात ना करके इन जनरल भी अपनी स्टेटमेंट बोलते हैं. मान लीजिए मेरे पास एक नोट है 10 रुपए का, एक दूसरा नोट है 10 रुपए का, ऑल राइट एक ही गड्डी के दोनों नोट हैं. तो दोनों नोटों को अगर हम एक दूसरे के ऊपर रखेंगे दे बोथ विल ओवरलैप ईच अदर. तो उन दोनों नोट्स को हम बोलेंगे दोज आर कॉन्ग्रुएंट टू ईच अदर. ऐसे ही इफ वी हैव बिस्किट्स फ्रॉम द सेम पैकेट और ब्रेड स्लाइसेस फ्रॉम द सेम पैकेट, तो हमें पता है कि वो उनका शेप भी एक जैसा है और साइज भी एक जैसा है. शेप बिल्कुल एक जैसी और साइज बिल्कुल एक जैसा, तो ऐसी फिगर्स को हम बोलेंगे सिमिलर फिगर्स. जी, तो पहले हमने यहां पर कॉन्ग्रुएंट फिगर्स को ही डिफाइन किया है. ऐसी दो फिगर्स जिनकी शेप और साइज दोनों चीजें सेम होती हैं उन्हें बोलते हैं हम कॉन्ग्रुएंट फिगर्स. बट अगर शेप तो एक जैसी हो बट साइज डिफर कर जाए, ऐसा कोई एग्जांपल अगर हम रियल लाइफ से सोचते हैं तो देखिए ताजमहल. लेट अस डिस्कस अबाउट द ताजमहल. हमने ताज देखा है और किसी बच्चे ने अगर आज तक ताजमहल नहीं देखा लेकिन हम उसको एक इमेज दिखा देते हैं फोन में, कोई वो फोटो देख सकता है या कोई रियलिटी में कोई भी इस तरह की सीनरी है जिसमें ताज इंडिकेट किया गया है, तो उसे देखते ही बच्चा बोल देगा यस दिस इज ताज. वो क्यों बोल रहा है, बिकॉज ऑफ
द शेप ऑफ द रियल ताज एंड दैट पर्टिकुलर सीनरी. तो ऐसी दो फिगर्स को हम बोलेंगे सिमिलर फिगर्स. ऑल राइट, तो सिंपल सी जो बात है वो हमारे व्यूअर्स यहां से ये जरूर समझें कि सिमिलर फिगर्स जो दो हैं जरूरी नहीं है कि वो कॉन्ग्रुएंट भी होंगे, क्योंकि उनका साइज इक्वल नहीं है. उनकी शेप इक्वल होना बहुत जरूरी है. साइज मे बी इक्वल, मे नॉट बी इक्वल. सो यहाँ पर नीड के थ्रू ये चीज जी ओवरलैप जरूर करें तो वो पक्का कॉन्ग्रुएंट होंगे. लेकिन अगर सिर्फ कॉन्ग्रुएंट है, मैं कहती हूँ ये दो शेप्स हैं, वन हैंड एंड सेकेंड हैंड, दे आर ओवरलैपिंग ईच अदर, तो ये दोनों एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट है. क्या सिमिलर भी है? यस, क्योंकि सिमिलैरिटी में हमने एक ही चीज ऑब्जर्व करनी है, दैट इज कि उन दोनों फिगर्स की शेप एक जैसी है कि नहीं. साइज मैटर नहीं करता. यानी कि हम ये बोल सकते हैं कि कोई भी ऐसी दो शेप्स जिनकी शेप एक जैसी है जरूरी नहीं है कि वो कॉन्ग्रुएंट हो, बट अगर वो दो फिगर्स कॉन्ग्रुएंट हैं तो डेफिनेटली दे विल ऑलवेज बी सिमिलर. ऑल राइट, तो धीरे धीरे हम मैथमेटिकल फिगर्स की तरफ इंक्रीज प्रोसीड करते हैं. It is any two circles are similar, then they are congruent only if their radii are equal. यानी कोई भी दो सर्कल, चाहे वो सर्कल की रेडियस हमने ली 4 सेंटीमीटर, दूसरे सर्कल की रेडियस है 10 सेंटीमीटर, या एक बहुत बड़ा जायंट व्हील जो एक है, तो सर्कल की जब बात करते हैं, दुनिया में जितने भी सर्कल्स हैं ये सभी सर्कल्स एक दूसरे के सिमिलर होंगे ही होंगे, क्योंकि द शेप ऑफ ऑल ऑफ दीज सर्कल्स आर इक्वल. बट अगर हम बात करेंगे कि क्या ये सर्कल्स कॉन्ग्रुएंट भी हैं, तो कॉन्ग्रुएंट होने की एक ही कंडीशन होती है, और वो कंडीशन क्या है कि उनकी रेडियस जो है वो इक्वल होनी चाहिए. जैसे हम यहाँ देख सकते हैं, इन दीज टू सर्कल्स रेडियाई आर डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर, देयरफॉर दीज आर सिमिलर बट नॉट कॉन्ग्रुएंट. बिल्कुल इसी तरह से ये दोनों स्क्वायर्स जो हमें दिखाई दे रहे हैं, इन बोथ ऑफ दीज each angle is of 90 degree and all the sides are equal, therefore these squares are similar to each other but not congruent. Congruent tab hote agar inki sides jo hain unka bhi length equal hoti. To hame ye cheez ko samajhna hai ki what is the difference between similarity and congruency. Now let us discuss about this particular note. What it is, all the regular polygons, जितने भी रेगुलर पॉलीगन्स हैं, चाहे वो रेगुलर ट्राइंगल है, हमें पता है रेगुलर ट्राइंगल मीन्स एन इक्विलेटरल ट्राइंगल, रेगुलर क्वाड्रिलेटरल मीन्स अ स्क्वायर, रेगुलर पेंटागन, रेगुलर हेक्सागन, तो जितने भी रेगुलर पॉलीगन्स हैं दे विल ऑलवेज बी सिमिलर टू ईच अदर. द ओनली कंडीशन इज दैट उनकी नंबर ऑफ साइड्स जो है वो सेम होनी चाहिए. यानी एक रेगुलर पेंटागन रेगुलर हेक्सागन के सिमिलर नहीं हो सकता, बट रेगुलर पेंटागन इज सिमिलर टू रेगुलर पेंटागन, चाहे उनका साइज कितना भी छोटा बड़ा क्यों ना हो जाए. नाउ लेट अस डिस्कस अबाउट द सिमिलर पॉलीगन्स. द सेम थिंग इज हियर, जब स्पेसिफिकली, अब हम स्पेसिफिक की तरफ जा रहे हैं, फ्रॉम जनरल टू स्पेसिफिक. पहले हमने डिस्कस किया सिमिलर शेप्स फ्रॉम आवर रियल लाइफ, नाउ लेट अस डिस्कस सिमिलर पॉलीगन्स. तो कोई भी ऐसे दो पॉलीगन्स जिनके कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल हैं एंड कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो जो है वो इक्वल है, रेशियो इक्वल है. नाउ लेट अस गिव एन एग्जांपल फॉर द सेम. इफ आई एम ड्रॉइंग अ स्क्वायर हियर, यस, इफ यू ट्राई टू ड्रॉ अ स्क्वायर and let me say that each side of this square is 10 10 10 units. There is another square for which each side is given to be 4 units. Hume pata hai kyunki ye squares hain, so each angle will be 90 degree in both of these shapes, but corresponding sides, yani ki agar hum lete hain side BC aur side PQRF square se side QR, to BC side ka ratio अगर हम क्यू आर साइड के साथ चेक करते हैं तो दिस इज 10:4 और विच कैन बी रिटन एज 5:2. तो सभी कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स का जो रेशियो है वो सेम होगा, 5:2, 5:2 एंड 5:2. यानी कि सिमिलर फिगर्स में कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स का जो रेशियो है वो इक्वल हो. ओके, नाउ लेट अस डिस्कस एन एक्टिविटी हियर. व्हाट दिस एक्टिविटी इज, हमारे व्यूअर्स इसे सेल्फ अपने घर पर करके देख सकते हैं. Now, what type of shape I do have in my hand? This is undoubtedly a quadrilateral.
जरूरी नहीं है कि इस क्वाड्रिलेटरल की ऑल साइड्स इक्वल हो, जरूरी नहीं कि क्वाड्रिलेटरल की मीन साइड्स एंगल्स हर कोई इक्वल हो, बट कोई भी जनरल क्वाड्रिलेटरल हमारे व्यूअर्स ले सकते हैं। अगर हम क्वाड्रिलेटरल को प्लेस करते हैं अंडर अ ट्यूब लाइट, जैसा कि यहाँ पर इमेज में भी हम देख पा रहे हैं, ये एक बल्ब है और बल्ब के नीचे हमने यहाँ पर एक क्वाड्रिलेटरल एबीसीडी, लेट मी हाईलाइट द सेम क्वाड्रिलेटरल, यस दिस इज द क्वाड्रिलेटरल एबीसीडी। तो इस क्वाड्रिलेटरल एबीसीडी को जब हम डायरेक्टली अंडर द लाइट रखते हैं तो क्या होगा, नीचे रखी गई टेबल पर हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पर ये शेडो हमें दिखाई दे रही है। व्हाट दिस शेडो इज, दिस शेडो इज रिप्रेजेंटेड बाय ए डैश बी डैश सी डैश डी डैश हियर। तो डेफिनेटली यहां पर जो शेडो ऑफ द क्वाड्रिलेटरल है एंड द क्वाड्रिलेटरल, बोथ ऑफ दीज विल बी सिमिलर टू ईच अदर, देयर विल बी नो डिफरेंस बिटवीन दीज टू। मीन्स नो डिफरेंस का मतलब है कि ये एक दूसरे के सिमिलर ही हैं। साइड्स का अगर आप रेशियो कैलकुलेट करने की कोशिश करते हैं, मान लीजिए आप सोचते हैं कि लेट मी कैलकुलेट ए बी रेशियो ए डैश बी डैश एंड देन बी सी रेशियो बी डैश सी डैश, इसी तरह से सी डी रेशियो सी डैश डी डैश एंड डी ए इट्स रेशियो विद डी डैश ए डैश, ऑल दीज विल बी इक्वल। यानी कि आपने बल्ब के नीचे एक पेपर रखा, क्वाड्रिलेटरल रखा, उस क्वाड्रिलेटरल की शेडो जहां भी टेबल पर पड़ रही है आपने उन पॉइंट्स को मार्कर से और चौक से किसी भी चीज से ऐसा करके हाईलाइट कर लिया। हाईलाइट करने के बाद उन लाइंस को ज्वाइन करने पर एक क्वाड्रिलेटरल अगर हमारे व्यूअर्स बनाते हैं एंड एट द एंड अगर वो इनकी लेंथ को मेजर करते हैं और फिर कंपेयर करेंगे अपने क्वाड्रिलेटरल की साइड्स के साथ, सो द रेशियो विल डेफिनेटली बी इक्वल। So after this, let us discuss. Some of the blanks are here. I would like our viewers to answer these in the chat box as well. What these are? All the squares are, yes, humne discuss kiya hai, all the squares are similar. Yes, these will be similar, undoubtedly. Not counting, right sir? And two polygons having same number of sides are similar if and only if their corresponding angles are equal and sides are proportional, यानी कि sides का ratio same होना चाहिए, जो हमने अभी activity से भी discuss किया, but angles जो हैं, those should be equal. And all which type of triangles are similar? We also have discussed it. Yes, sir. This is equilateral triangles. So if we have are talking about the topic triangles, तो similar triangles भी हम किने कहेंगे? जिनके कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल होंगे और कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स जो हैं वो प्रोपोर्शनल होंगी। नाउ लेट अस कम टू द स्पेसिफिकली स्पेसिफिक पॉइंट, व्हाट इट इज, बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम। तो ट्राइंगल्स टॉपिक है, ट्राइंगल्स की सिमिलैरिटी को हमने डिस्कस किया। अभी बीपीटी बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम जो है, इसका मेन जो मीनिंग है, पहले हम मीनिंग के बारे में डिस्कस करेंगे एंड देन वी विल डू द प्रूफ ऑफ द सेम थ्योरम। So this theorem was basically given by Thales. Thales was a mathematician. उन्होंने हमें ये theorem के बारे में बताया। तो इस theorem को हम दो तीन नामों से जान सकते हैं। In its abbreviation form, BPT, Basic Proportionality Theorem. We can also know it by the name that it is Thales theorem. तो what the theorem is? If a line is drawn, किसी भी ट्राइंगल में जो फिगर हमें गिवन है, हम इसके साथ साथ डिस्कस करते हुए आगे बढ़ेंगे कि किसी ट्राइंगल ए बी सी में अगर हमने एक लाइन और लाइन सेगमेंट डी ई ड्रॉ किया है विच इज पैरल टू द साइड ऑफ द ट्राइंगल बी सी, बी सी साइड के बिल्कुल अगर पैरल है, सो द स्टेटमेंट इज सेइंग इफ अ लाइन इज ड्रॉन पैरल टू वन साइड ऑफ अ ट्राइंगल टू इंटरसेक्ट द अदर टू साइड्स इन डिस्टिंक्ट पॉइंट्स, यानी कि ए बी साइड को हमारी ये साइड डी पॉइंट पर और ए सी साइड को ई पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रही है, देन द अदर टू साइड्स आर डिवाइडेड इन द सेम रेशियो। दैट मीन्स हमें जो प्रूव करना है व्हाट दैट इज, कि पॉइंट डी और पॉइंट ई के कारण जो रेशियो भी डिवाइड हुआ है, दैट मीन्स ए डी रेशियो बी डी, दैट इज डेफिनेटली इक्वल्स टू ए ई रेशियो ई सी।
ये हमें प्रूव करना है। कैसे प्रूव कर पाएंगे? हमें तीन कॉन्सेप्ट्स जो हमने अपनी अर्लियर क्लासेस में पढ़े हुए हैं उनका यूज करना है, एंड ओनली देन वी विल बी एबल टू प्रूव। फॉर दैट वी हैव टू गो फॉर अ कंस्ट्रक्शन। कंस्ट्रक्शन हम क्या कर रहे हैं, लेट इज सी द सेम फिगर इज दिस हियर, बट हमने कंस्ट्रक्शन क्या किया है, वी आर ड्रॉइंग टू परपेंडिकुलर्स। द फर्स्ट इज यस परपेंडिकुलर डी ई एंड दिस इज ड्रॉन अलोंग द साइड ऑन द साइड ए ई। इसी तरह से ई एफ परपेंडिकुलर हमने ड्रॉ किया है और ई एफ परपेंडिकुलर हमने ड्रॉ किया है ऑन द साइड ए डी। तो कंस्ट्रक्शन जो भी हमारे व्यूअर्स कर रहे हैं वो जरूर लिखेंगे। द फर्स्ट कंस्ट्रक्शन इज डी जी इज ड्रॉन परपेंडिकुलर टू ए ई एंड देन ई एफ इज ड्रॉन परपेंडिकुलर टू ए डी। इन एडिशन टू दैट हमने दो टास्क और किए हैं, वी हैव जॉइंट पॉइंट बी टू पॉइंट ई एंड पॉइंट सी टू पॉइंट डी। ऑल राइट, ऐसा करते ही हमारे पास देख सकते हैं हम नीचे जो एक पोर्शन हमें दिखाई दे रहा है, व्हाट दिस इज ट्रायंगल बीडीई, दिस इज ट्रायंगल बीडीई एंड द अदर दिस वन इज ट्रायंगल सीडीएफ सीईडी। यस, तो इन दोनों ट्रायंगल्स को अगर हम ऑब्जर्व करते हैं वी कैन से कि एरिया ऑफ ट्रायंगल बीडीई डेफिनेटली इक्वल होगा एरिया ऑफ ट्राइंगल सी डी ई के। एंड देर इज अ रीजन बिहाइंड दिस। हमारे व्यूअर्स ने क्लास नाइन्थ में पढ़ा है कि जब भी हमारे पास कोई दो ऐसी ट्राइंगल्स हैं विच आर बिटवीन द सेम पैरेलल लाइंस, दिस इज द फर्स्ट ट्राइंगल, दिस इज द सेकेंड ट्राइंगल, लेट अस ड्रॉ एनी अदर ट्राइंगल। तो जब दो ट्राइंगल्स का बेस सेम है एंड दे आर बिटवीन द सेम पैरेलल्स, तो इट इज क्लियर कि उनका एरिया बिल्कुल हमेशा क्या होगा, इक्वल ही होगा। यानी यहाँ पर इन दोनों ट्राइंगल्स का एरिया इक्वल होने का एक ही रीजन है, दैट दीज आर बिटवीन द सेम पैरेलल्स डी ई एंड बी सी। हमें गिवन था कि डी ई बी सी के पैरेलल है। और दूसरा, दोनों के लिए जो बेस है ना, दैट इज कॉमन बेस एंड दैट कॉमन बेस इज डी ई। तो अगर हम एक बार हाईलाइट करके भी देखते हैं इन दोनों ट्राइंगल्स को, दिस डी ई इज द बेस फॉर बोथ ऑफ दिस ट्राइंगल्स, फॉर द ट्राइंगल फर्स्ट एंड फॉर द ट्राइंगल सेकेंड। ऑलराइट, लेट अस कंसिडर दिस एज आर इक्वेशन नंबर फर्स्ट। हमें जो प्रूव करना है उसे प्रूव करने में इस कॉन्सेप्ट का बहुत अच्छा यूज होने वाला है। इसके साथ ही साथ अर्लियर क्लासेस में हमारे व्यूअर्स ने ये भी पढ़ा है कि अगर कोई भी ट्राइंगल मेरे पास है और मैं चेक करना चाहता हूँ कि इस ट्राइंगल का, लेट मी से द नेम ऑफ दिस ट्राइंगल इज पी क्यू आर एंड पी एम इज परपेंडिकुलर हियर, तो वट इज द एरिया ऑफ अ ट्राइंगल। आपके पास बेस है, हाइट है, undoubtedly area जो होगा that will be half into base into height, that is half into QR into PM. This is the area of this triangle. Now let us discuss the same for the triangle. Yeah, here it is. The same for the triangle ADE. तो अगर हम ADE triangle को observe करते हैं, हमें दिखाई दे रहा है कि this EF, this is perpendicular to the side AD. What we are doing, हमारा focus था जो हमें प्रूव करना है उस पर, जो हमें प्रूव करना है that is AD upon BD equals AE upon EC. तो पहले आपने वो ट्राइंगल पिक की जिसके अंदर AD as a side work कर रहा है, so you are taking the triangle ADE and comparing the area of this triangle with triangle BDE. क्योंकि BDE triangle में this side BD का use हो रहा है. So we can see the area of triangle AD is half into base AD into perpendicular EF. Similarly, अगर हम observe करते हैं triangle BDE को, so there the area is half into BD into the perpendicular EF, where this EF is undoubtedly the height for the triangle BDE which is there in the external of this. So let us consider this as our equation number 2. हम देख सकते हैं कि यहां से हमारे पास area of ADE and area of triangle BDE, इन दोनों का जो ratio आ रहा है that is equals to AD upon BD. और अगर हम observe करें जो हमें prove करना है उस statement को, we have framed the left hand side of that. अब हमें frame करनी है right hand side of the same. So for that let us take the triangle in which AE is working as a side. हम वो ट्राइंगल पिक कर रहे हैं जिसमें ए ई एज अ साइड वर्क कर रहा है, लेट दिस बी अगेन द ट्राइंगल ए डी ई। तो एरिया ऑफ ट्राइंगल ए डी ई डिवाइडेड बाय एरिया ऑफ ट्राइंगल
वी विल टेक दैट ट्राइंगल इन विच सी ई इज वर्किंग एज अ साइड. सो दिस इज ट्राइंगल सी डी ई. और अगर हम इन दोनों ही ट्राइंगल्स के एरियाज का रेशियो लिखते हैं, वी आर डेफिनेटली गेटिंग. डियर व्यूअर्स, देखिए ए डी ई ट्राइंगल में जब आपने ए डी को एज बेस लिया था तो ई एफ वॉज द हाइट, बट जब हम ले रहे हैं ए ई को एज बेस तो डी जी इज वर्किंग एज अ साइड हियर. फॉर ए ई इज द साइड, डी जी इज द हाइट. इसी तरह से ट्राइंगल सी डी ई में सी ई इज द बेस एंड फॉर द बेस सी ई वी कैन सी डी जी जो है दैट इज वर्किंग एज द हाइट फॉर दिस ट्राइंगल और एल्टीट्यूड यू कैन से. So from here also we can cancel these and let us consider this as equation number third. So from equation number one, equation number two and equation number three, let us observe it carefully. ये दोनों चीजें AD upon BD and AE upon CE equal करनी है हम, और ये equal हो जाएंगी अगर left sides equal होंगी. अब हम लेफ्ट साइड को ऑब्जर्व करते हैं तो हम देख सकते हैं न्यूमरेटर्स आर ऑलरेडी इक्वल, एडीई एडीई इन्हीं दोनों का एरिया है. बट अगर हम ऑब्जर्व करते हैं डिनोमिनेटर्स को, इट इज एरिया ऑफ बीडीई एंड इट इज एरिया ऑफ सीडीई, बोथ ऑफ दीज आर डिफरेंट ट्राइंगल्स. और अगर हम ध्यान से ऑब्जर्व करते हैं तो हमने अभी प्रूव किया था कि बीडीई का एरिया सीडीई के एरिया के इक्वल है. यानी इन आर इक्वेशन नंबर थर्ड हम इजीली लिख सकते हैं दैट एरिया ऑफ ट्राइंगल ए डी ई डिवाइडेड बाय इन प्लेस ऑफ दिस सी डी ई हम मेंशन कर सकते हैं बी डी ई बाय यूजिंग आर इक्वेशन नंबर वन. हमने यूज किस चीज का किया यहां पर कि इन दोनों ट्राइंगल्स का एरिया जो है वो इक्वल था. अगर अभी सेकेंड इक्वेशन और फोर्थ इक्वेशन को ऑब्जर्व करते हैं तो लेफ्ट साइड इक्वल है, बिकॉज ऑफ दीज राइट साइड्स भी इक्वल होंगी. यानी हम बहुत इजीली बोल सकते हैं कि यस ए डी डिवाइडेड बाय बी डी इक्वल्स टू ए ई डिवाइडेड बाय सी ई, हेंस प्रूफ दिस इज बीडी. जी बिल्कुल, चीजें जब बेहतर होंगी जब हमें कुछ इक्वेशंस मिलेंगी सॉल्व करने के लिए तब ज्यादा काम आएंगी. तो ये मुझे लगता है बच्चों को समझने के साथ साथ जब प्रैक्टिस करेंगे तो याद भी हो जाएंगी. बहरहाल आपने आज का सेशन लिया उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत आभार आपका सविता जी. थैंक यू वेरी मच जी राहुल जी. बिल्कुल, थैंक यू वेरी मच. हमारा ये मैथमेटिक्स का सेशन हम यहीं समाप्त करेंगे क्लास टेंथ का. बट बिफोर वी कंक्लूड वुड लाइक टू शेयर द मैसेज ऑफ G20. वी आर प्राउड दैट इंडिया अज्यूम्ड द G20 प्रेसिडेंसी एंड विल कन्वीन द G20 लीडर समिट इन द कंट्री फॉर द फर्स्ट टाइम इन 2023. अ नेशन डीपली कमिटेड टू द डेमोक्रेसी एंड मल्टीलेटरलिज्म, इंडियाज G20 प्रेसिडेंसी वुड बी अ वॉटरशेड मोमेंट इन द हिस्ट्री as it seeks to play an important role by finding the pragmatic global solutions for the well-being of all and in doing so manifest the true spirit of Vasudev Kutumbakam or the world is one family. With this positive note, we would like to conclude this session. But don't go away, we'll be right back with the next session of class 10th itself, and the subject is social science. Keep watching, stay tuned. Namaskar.